है कि मैं 3 बार पिघल गई। इतनी भी गर्मी नहीं है। तो आप फिर फैन के नीचे और मैं धूप में क्यों हूँ? अच्छा काम जल्दी करो। मैडम पहले एसी चला दो। एसी का बिल कौन देगा? आप बिल दे दो, मैं दुआ दे दूंगी। बहुत स्मार्ट हो गई हो ना। गर्मी में सबका दिमाग गर्म और मेरा तेज हुआ।